हेलो गाइस, खान टू वर्क में आपका स्वागत है। ये देख सकते हैं केम कितनी ज़्यादा जाम हो चुकी है, जो दोनों हाथों से भी आगे पीछे नहीं हो रही है। तो ऐसा क्यों होता है, और जब ये होता है तो हमारी गाड़ी में प्रॉब्लम क्या क्या फेस करनी पड़ती है, क्या क्या प्रॉब्लम आती है। तो साथ साथ आप वीडियो देखते रहिए। और अगर आपकी भी गाड़ी में कोई ब्रेक में आवाज़ आती है, चू चू की, जैसे ब्रेक लगाते हैं तो बहुत तेज़ आवाज़ आती है, फिर कोई चक्का हमारा फ्री रहता है तो उससे प्रॉब्लम हमारी क्या आती है। अगर आपका चक्का अगला हो या पिछला हो, चक्का अगर आपका फ्री नहीं होगा तो गाड़ी बहुत ही ज़्यादा हार्ड चलेगी, टाइट चलेगी, और अच्छी तरीके से टायर हमारा वर्क कर नहीं पाएगा। और उससे हमारी गाड़ी में माइलेज भी कम आएगी, फिर हमारी गाड़ी में पिकअप भी मरेगा। तो स्कूटियों में ज़्यादातर बेल्ट वगैरह होती है, वो इसी वजह से भी जाती है कई बारी, क्योंकि हमारे चक्के जब जाम होते हैं तो इंजन पे लोड बहुत ज़्यादा पड़ता है। तो अगर आप गाड़ी घर पे ही वॉश करते हैं तो प्लीज़ थोड़ा सा ऑयल डलवा लिया करें, क्योंकि ऑयल डलाने से वॉश तो मिट्टी तो साफ़ हो जाती है, पर वहाँ पे पानी जमा हो जाता है। तो पानी की वजह से इकट्ठा होके वहाँ पे रुक जाता है और जंग लग जाती है एक टाइम पे। तो थोड़ा सा अगर आप वहाँ पे ऑयल और डीजल डाल देंगे तो वहाँ से ठीक रहेगा। तो वीडियो बने रहिए, वीडियो पूरा देख के प्लीज़, और लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। अगर आप वीडियो पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। और भाई लोगों, प्लीज़ एक लाइक और सब्सक्राइब कर दें करें, जिससे हमारा हौसला बढ़े वीडियो बनाने का। तो बने रहिए वीडियो में, आप देखते रहिए, क्योंकि इस पे जो इसकी मैंने ब्रेक की केम खोली थी, और केम खोलने के बाद में इसमें देखा बहुत ही ज़्यादा मिट्टी जमा हो गई थी। बल्कि कस्टमर जो सामने बैठे हुए हैं कुर्सी पे, ये तो ऐसे बोल रहे थे कि केम के ऊपर जो प्लास्टिक का कुछ चढ़ा हुआ था। तो मैंने बोला प्लास्टिक का कुछ नहीं था, इसके ऊपर जो गंद ही जमा हुआ था, जंग लगी हुई थी। तो इसमें रेगमाल मारने के बाद में बहुत ही अच्छी फ्री हो जाएगी। आप वीडियो में देख सकते हैं। अगर आपकी गाड़ी में भी कोई ऐसी प्रॉब्लम आ रही है तो आप भी इस तरीके से करा लें किसी मिस्त्री भाई के पास जाके, और कमेंट करके बताएं आपको किस चीज़ पे वीडियो चाहिए, मैं आपको बना के दे दूंगा। ठीक है जी। तो ये देख सकते हैं कितनी अच्छी फ्री हो चुकी है, आपके सामने है। फिलहाल अब हम केम को भी रख लेंगे। ड्रम प्लेट तो हमारी अच्छे से साफ़ हो चुकी है। एल्युमिनियम होता है तो एल्युमिनियम में अपना गंद बैठ जाता है, कोई बड़ी बात नहीं है, पर सर्विस वगैरह में इसको हम साफ़ कराते रहें तो अच्छा रहता है। और ऑयलिंग होती रहे टाइम टू टाइम गाड़ी में, तो बहुत ही बेटर रहेगा, फिर कहीं भी जंग नहीं लगेगी, कुछ नहीं होगा। ये देख सकते हैं कितना आराम से फ्री हो चुका है बिल्कुल। जब हमारी केम फ्री रहेगी तो हमारी ब्रेक भी, चाहे वो ड्रम ब्रेक हो, ड्रम ब्रेक होएगी तब भी वो आपकी ऐसे लीवर ऐसे काम करेगा जिससे अपना डिस्क ब्रेक होता है। तो इसको हम फिट करेंगे, हल्का सा ऑयल लगाएंगे इस पर, अच्छे से ऑयलिंग करेंगे बढ़िया से, क्योंकि अगर ऑयलिंग नहीं की तो फिर से वैसा ही जाम हो जाएगा। अच्छे से ऑयलिंग कर लें इसमें पहले, जिस तरीके से मैं कर रहा हूँ। अगर आप भी इस तरीके से करेंगे तो यकीन है आपकी गाड़ी बहुत ही बेटर चलने वाली है, एवरेज भी बहुत अच्छी आने वाली है, और पिकअप में भी बहुत जी मुनाफा होने वाला है, पिकअप में भी। और पिकअप भी आपकी गाड़ी की कम नहीं होगी। तो लेदर अभी हमारी गाड़ी के बिल्कुल ओके हैं। लेदर अभी कुछ ही टाइम हुआ था हमारे को डाले हुए, तो हम लेदर इसमें नहीं करेंगे चेंज। जो कि प्रॉब्लम हमारी गाड़ी में आ रही है हम वही ठीक करेंगे। केम आप लेदर फिट करने के बाद में इसके ऊपर एक कपड़े का बुश टाइप होता है, एक रबर टाइप, बुश बोल सकते हैं, कपड़े की पैकिंग होती है जिससे डस्ट वगैरह अंदर ना जाए। उसके बाद एक पत्ती आएगी इसके ऊपर, पत्ती भी एक लगा देनी है। और पत्ती में भी एक लाइमेंट होती है, उसमें एक चौड़ा कट होता है, एक बिल्कुल बारीक बारीक कट होते हैं लगे हुए, तो वो भी आप देख सकते हैं, इसमें भी आपको मिल जाएगा। इसको तो आप कहीं भी ऐसे फिट कर दें, बाकी प्रॉपर फिटिंग तो केम की प्रॉपर सेटिंग तो चक्का जब लगने के बाद ही होती है, क्योंकि ऐसे पता जल्दी से नहीं लग पाता है कि केम हमारी कहाँ सेट होनी है कहाँ नहीं। या फिर आपने ऐसे ही सेट करनी है तो केम को आप खोलने से पहले वहाँ पे निशान लगा लें, जिससे आसानी से आपकी फ़िट हो जाए, कोई दिक्कत ना आए। तो
चक्के में भी हवा मार लेंगे क्योंकि चक्के में बहुत ही ज़्यादा डस्ट बैठी हुई थी। डस्ट बैठने के कारण ये सारा कुछ हो गया था। तो हवा वगैरह मार के मैंने रेगमाल वगैरह लेदर पे भी मार लेते हैं, ड्रम पे भी, ड्रम को भी अच्छे से साफ़ करेंगे। और ब्रेक शू के जो केम होती है उस पर भी हम ग्रीस करेंगे, स्प्रिंग पे भी ग्रीस करेंगे। और एक बात ध्यान रखें खास कर से, जब ग्रीस करते हैं तो ग्रीस करने के बाद जो बाहर ग्रीस आ जाती है उसको आप साफ़ कर दें, वरना तो ग्रीस पिघलने के बाद में वो आपकी ब्रेक लेदर पे आएगी, फिर उसके बाद अच्छे से ब्रेक भी काम नहीं करेगा। और एक्सल जब हम इसमें पाएंगे टायर फिट करते बारी, तो पहिए के बेरिंग भी आप ध्यान से चेक कर लें। कई बार हमारे पहिए के बेरिंग ख़राब होता है और हम इसको ऐसे ही फिट कर देते हैं। और एक्सल पे भी ऑयलिंग करने के बाद एक्सल भी हमारा जाम हो जाता है। ये देख सकते हैं चक्का हमारा बिल्कुल ओके हो चुका है। तो अब लगाएंगे इसकी तारें, और ख़ासकर तारों का भी ध्यान रखें क्योंकि जो अपनी वायर होती है ब्रेक की, उसमें भी आपका एक लेफ़्ट से वायर आती है, एक राइट से वायर आती है। क्योंकि इसमें कॉम्बो होता है एक्टिवा में दिया हुआ, तो कॉम्बो बनाने के लिए जो अपनी राइट हैंड की ब्रेक की तार होती है उसको आपने 1 नंबर पे लगाना है, और जो अपनी लेफ़्ट हैंड की तार होगी उसको आपने 2 नंबर पे लगाना है। इससे आपकी ब्रेक भी अच्छी बनेगी। तो फ़िलहाल केम की मैंने आपको बताया था कि केम की सेटिंग अच्छे से चक्का गाड़ी में फ़िट होने के बाद ही होती है। तो आप भी कर सकते हैं आसानी से, कोई इसमें कुछ ऐसे दिक्कत आती नहीं है। कुछ भाई हमारे नए होते हैं तो उनको ब्रेक की केम सेट करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है। तो लेदर कई बार हमारा ख़त्म हो जाता है, मतलब लेदर घिस जाता है और लेदर हमारे पास कहीं प्रोवाइड नहीं हो पाता जल्दी से। तो कई मिस्त्री भाई उसके लिए भी केम बहुत आगे चली जाती है, तो उसके लिए भी मिस्त्री भाई हमारे ये कर देते हैं कि भाई केम हमारी थोड़ा पीछे हट जाएगी तो लेदर हमारे अच्छे से टाइट हो पाएंगे, काम कर पाएंगे, एडजस्टमेंट हो जाती है। तो मैं फटाफट से इसको अब लगा देता हूँ और आप बने रहिए वीडियो में, वीडियो का आनंद लें, मज़े करें। You said never let me go. You said never let me go. You said never. अब आप चक्का देख सकते हैं कितना अच्छा फ्री हो चुका है बिल्कुल, और ब्रेक भी मेरे बिल्कुल डंडे भर के बन चुके हैं एकदम। और ब्रेक बनाते बारी स्कूटियों में ज़्यादातर प्रॉब्लम आती है कि हमारे डिस्क ब्रेक नहीं है गाड़ी में, तो हमारे ब्रेक अच्छे से काम नहीं कर पाते हैं और दिक्कत आती है बोलो। तो कॉम्बो ब्रेक अगर जब बनानी है आपने, तो पहले आप उपला 1 नंबर वाली तार से बिल्कुल जो ब्रेक होती है उसको अच्छे से टाइट कर लें, और उसके बाद में जो अपना सेकंड तार होती है जो कॉम्बो से आती है उसको भी हल्का सा एडजस्टमेंट कर दें, जिससे अपना चक्का भी टाइट ना हो, और चक्का टाइट ना हो और अपना ब्रेक भी अच्छे से काम करे कॉम्बो की। थैंक यू। वीडियो अच्छा लगे लाइक करें, शेयर करें।